बुरी आत्मा से बचने के लिए महात्मा ने अपने पूरे शरीर पर मंत्र लिख दिए, हथेलियों से लेकर हर छोटे बड़े हिस्से तक। उन्हें लगा कि अब वे पूरी तरह सुरक्षित हैं, लेकिन उन्होंने एक घातक गलती कर दी। वे एक जगह मंत्र लिखना भूल गए। जल्द ही बुरी आत्मा उनका पीछा करते हुए मंदिर तक आ पहुंची। उसने पूरे मंदिर में खोजबीन की, लेकिन उसे कुछ भी नहीं मिला, क्योंकि पूरा मंदिर पहले ही खाली हो चुका था। वह जोर जोर से संत का नाम लेकर चिल्लाने लगी, लेकिन महात्मा ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। तभी क्रोधित बुरी आत्मा की नजर हवा में झूलते हुए एक कान पर पड़ी। उसने तुरंत संत की स्थिति का अंदाजा लगाया और झट से उनका कान पकड़ लिया। महात्मा पूरी तरह स्तब्ध रह गए। फिर बुरी आत्मा ने पूरी ताकत से उन्हें उछालकर पटक दिया, जिससे उनके कान से खून बहने लगा। लेकिन फिर भी महात्मा ने कोई आवाज नहीं दी। उन्होंने अपने दोनों हाथों से कान बंद कर लिए और दोबारा उसकी नजरों से ओझल हो गए। अब बुरी आत्मा पहले से भी ज्यादा भड़क